आज हम सीखेंगे ए और एन का एडवांस यूज। ए और एन क्या होते हैं? आर्टिकल्स होते हैं। आपने बचपन से सीखा है ए हम यूज करते हैं कॉन्सोनेंट्स के पहले और एन यूज करते हैं वॉवल्स के पहले। बट आज हम सीखेंगे साउंड इफेक्ट से कैसे ए और एन का यूज किया जाता है। दिस इज एडवांस यूज, ठीक है। अब जैसे आपका ऑरेंज है, ऑरेंज में आपका ओ है, ओ वॉवल है, तो और साउंड भी किसकी आ रही है? ओ, ऑरेंज, ओ की साउंड आ रही है और वॉवल भी है और साउंड भी ओ की आ रही है, तो हम क्या यूज करेंगे? एन ऑरेंज। दिस इज राइट। बट 1 रुपी नोट में भी ओ है, ओ हमारा वॉवल है, तो आप कहेंगे एन लगाएं। लेकिन साउंड किसकी आ रही है हमारी इसमें? व, या हिंदी में व बोले, इंग्लिश में वी बोले, वन बोलेंगे, ओ नहीं बोलते हैं। 1 रुपी नोट यानी हमारा इसमें क्या आएगा? अ 1 रुपी नोट। एन यूज नहीं करेंगे। ऐसी अम्ब्रेला में देखिए, अम्ब्रेला में आपका यू है और साउंड भी किसकी आ रही है? अ या फिर ए या फिर अ, हिंदी में अ, यानी स्वर यानी वॉवल की ही साउंड आ रही है, तो हम यूज करेंगे एन अम्ब्रेला, ठीक है। बट यूनिवर्सिटी में क्या है? यू है, साउंड किसकी आ रही है? यू वॉवल है, लेकिन साउंड किसकी आ रही है? यू या फिर वाई ओ यू की साउंड आ रही है, यानी हम क्या यूज करेंगे? अ यूनिवर्सिटी। अगर स्पेशल होगा तो द लगाएंगे, लेकिन हमारी क्या आएगी इसमें? क्या आएगा? अ यूनिवर्सिटी। एन का यूज नहीं करेंगे। अ यूनिवर्सल, अ यूनिकॉर्न, अ यूनिफॉर्म, ठीक है। अब ऑनेस्ट मैन में आपका एच साइलेंट होता है, यानी साउंड किसकी आ रही है? ओ, ऑनेस्ट यानी ओ की साउंड आ रही है, ओ ऑनेस्ट, तो हम एन ऑनेस्ट मैन बोलेंगे, ए नहीं, क्योंकि एच की साउंड तो आ ही नहीं रही है। नेक्स्ट एमएलए में क्या है? एमएलए में हम एम हमारा क्या है? कॉन्सोनेंट, तो आप लगा देंगे ए। लेकिन हमारी साउंड किसकी आ रही है? एम। हिंदी में एम की साउंड आ रही है, इंग्लिश में हमारी ई एम एम की साउंड आ रही है, यानी हमारी स्वर की साउंड आ रही है, वॉवल की साउंड आ रही है, तो हम एन लगाएंगे, ठीक है। एंड हम ए का यूज नहीं करेंगे कॉन्सोनेंट होते हुए भी। दिस इज द सिंपल एंड इजी एडवांस यूज ऑफ ए और एन बाय यूजिंग साउंड इफेक्ट।